કેવીની ક્લાસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આ સરે મિત્રોનું હું દિલથી સ્વાગત કરું છું આજે વિદ્યાર્થી મિત્રો વાત કરવાના છીએ ધોરણ પાંચમાં આપણી નવીન સ્વાધ્યન પોથી જે આપવામાં આવેલી છે તેમાં હિન્દી વિષયમાં પાઠ નંબર ત્રણ નન્હા મુન્ના રાહિયુ જે વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને આપણી સ્વાધ્યન પોથીના ભાગ નંબર બેના પાના નંબર અગિયારથી સત્તર ઉપર મળી જશે જેનો આપણે આ વિડિયોમાં સચોટ સાચું અને સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયોની શરૂઆત કરીએ તેના પહેલાં તમે ખાસ ચેનલમાં નવા આવેલા હોય તો ચેનલને અવશ્ય સબસ્ક્રાઈબ કરી વિડીયોને લાઇક અને શેર કરવાનું પણ ન ભૂલતા પાઠ નંબર ત્રણ છે નહ્મુના રાયૂ જે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણું જે હિન્દી વિષયમાં ગીત છે તેમાં પ્રશ્ન નંબર એક છે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ પ્રશ્ન એક છે ધૂપમે પસીના બહાને સી ક્યાં હોગા તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે એનો જવાબ આ રીતે લખી શકીએ કે ધૂપમે પસીના બહાને સી खेत में फसल से लहलहा उठेंगे बे दुनिया के आँखों का तारा कौन बनेगा तो जवाब नन्हा मुन्हा राही दुनिया की आंखों का तारा बनेगा त्रन नन्हा राही सबको क्या सिखाएगा जवाब नन्हा राही सबको प्यार से व्यवहार करना सिखाएगा चार नन्हा राही दुनिया में क्या गिनने से गिनने नहीं देगा जवाब नन्हा राही दुनिया में बम बराबर नहीं गिनने देगा पांच देश का सिपाही कौन है देश का सिपाही नन्हा मुना राई है छ नन्हा राई रास्ते पर कैसे चलेगा जवाब नन्हा राई रास्ते पे निडर होकर सीना तान कर चलेगा प्रश्न बेच निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए जमा पहला प्रश्न है अगर तुम सिपाही होते तो क्या करते तो आप जवाब यदि मैं सिपाही होता तो संकट के समय अपने प्राण भी देता देश की सरहदों की रक्षा करता किसी भी मुसीबत पे राष्ट्र का द्रोह न करता दूसरा ऐसा कार्य बताओ जो तुम देश सेवा के लिए करना चाहते हो तो जवाब से मैं किसी से झगड़ा या गली गलौज नहीं करूँगा मैं कूड़ेदान में ही कूड़ा डालूँगा मैं पानी के बचत करूँगा मैं बिजली की बचत करूँगा मैं अच्छी तरह बढ़ाई करूँगा त्रन एक सैनिक लड़ते लड़ते घायल हो गया तो वह क्या सोचता होगा जवाब घायल सैनिक सोचता होगा कि यदि मैं घायल न होता तो अपनी आखिरी सांस तक देश की सेवा करता और देश की दुश्मनों से रक्षा करता चार जवाब प्रश्न हम अपने राष्ट्रध्वज को तिरंगा क्यों कहते हैं इसके रंगों का अर्थ बताइए मित्रों यहाँ जवाब लखी कि हम अपने ध्वज का तिरंगा कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंग हैं केसरी सफेद और हरा केसरी रंग वीरता और बलिदान का प्रतीक है सफेद रंग शांति का प्रतीक है और हरा रंग समृद्धि और हरियाली का प्रतीक है हमें आप प्रश्न तरह एनो है निम्नलिखित पात्र देश की सेवा से सेवा कैसे करते और लिखिए पहलू चे किसान तो किसान कड़ी मेहनत करके अनाज पैदा करता है जिसमें हम सबको खाना मिलता है किसान हम सबका अन्नदाता है दूसरा शिक्षक शिक्षक बच्चों को पढ़ाकर आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित करके उन्हें अच्छा नागरिक बनकर देश की सेवा करते हैं तीसरा कलाकार कलाकार अपनी कला से हमारे देश के लोगों का मनोरंजन करते हैं व उनकी कला को देश विदेश में प्रसिद्ध करके अपने देश का नाम रोशन करते हैं चौथा खिलाड़ी खिलाड़ी अपने खेत में अपने खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करके अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं प्रश्न त्रन ब नन्हा मुना राय गीत पढ़कर बत बताओ कि क्या होगा जब पेलूचे बच्चा धूप में पसीना बहाएगा तब खेत फसल में लहलहा उठेंगे दूसरा दुनिया में कहीं बम नहीं गिरेंगे तब नन्हा राही उनको प्यार का चलन सिखाएगा और अपने देश को शांति की नगरी बनाएगा तीन बच्चा मंजिल से पहले कभी दम नहीं लेंगा तब वह अपने कदम को आगे ही आगे बढ़ाएगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद दम लेगा चौथा धरती पर पापी जन्म नहीं लेंगे जवाब तब देश में नन्हा राही शांति बनाएंगे बनाए रखेंगा आ, बनाए आ, रखना चाहता है बराबर तो आप ये रीते लखीश प्रश्न त्रन मित्रों अच है बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद यह एक नारा है जो हम कई अवसरों में बोलते हैं सोचो और बताओ पहलू चे आपने यह नारा किन किन अवसरों में बोला है तो आप जवाब लिखी सकी सकिए कि यह नारा हम राष्ट्रीय पर्व पर, पर सामाजिक कार्यक्रम के अवसर पर चुनाव प्रचार के दौरान नेता अपने भाषणों में पाठशाला में राष्ट्रगीत की समाप्ति के बाद हम यह नारा बोलते हैं दूसरा इस नारे के अलावा और आप कौन कौन से नारे लगाते हैं तो जय जवान जय किसान आज़ादी अमर रहो वंदे मातरम इनकलाब जिंदाबाद आराम हराम है आधी रोटी खाएंगे देश को बचाएंगे प्रश्न चार और निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिख कर वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण आप मित्रों आगे तो पीछे तो वाक्य प्रयोग था है। सब बच्चे आगे चले जा रहे हैं कोई भी बच्चा पीछे नहीं चल नहीं रहना चाहता एवी रीते नीचा ऊंचा भेड़िया का कद नीचा और हाथी का कद ऊंचा होता है दाया तो बाया हरस के दाएँ हाथ में चोट लगी है बाया हाथ सलामत है धरती आकाश धरती पर मनुष्य बसते हैं आकाश में सितारे हो होते हैं छोटा बड़ा छोटा बच्चा बदमाश था बड़ा बच्चा होशियार था छाँव धूप छाँव बच्चे धूप में खेल रहे हैं बुजुर्ग छाँव में बैठे हैं प्रश्न चार मित्रों जो इस निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण छे राही तो मुसाफिर कुछ राही अपना रास्ता भूल गए तो पहलू छे सिपाही तो फौजी सैनिक हमारे देश की रक्षा करता है रास्ता तो पंथ कुछ लोग अपना रास्ता खुद ही तय करते हैं मंजिल तो लक्ष्य मुसाफिर मंजिल पर पहुँच कर ही दम लेता है धरती दो धरा धरती पर सूरज की किरणों से उजाला होता है वतन तो स्वदेश हमें हमारे वतन के लिए अच्छे कार्य करने चाहिए प्रश्न पाँच सही विकल्प चुनकर मित्रों सही का निशान लगाना का निशान कीजिए पहलू छे चलन का अर्थ क्या होता है तो आचरण दूसरा है भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन सा है तो यहाँ सैनिक छः अलग शब्द पड़े त्रीजू सही विधान चुनिए तो लड़के खेल रहे हैं चौथो खलिया क्रिकेट खेलते हैं तो हम आपसे हम क्रिकेट खेलते हैं पाँचवों गलत शब्द ढूंढिए तो बड़ूगा ये गलत है छठू खलिया किताबों में से आपकी किताब कौन सी है तो इन किताबों में से आपकी किताब कौन सी है ये रीते लखाए प्रश्न मित्रों छो निम्नलिखित भावार्थ से संबंधित पंक्ति पंक्तियाँ कविता में से ढूँढ कर लिखिए पहलू है नन्हा राही बिना डर डरे रा, रास्ते पर चलेगा तो रास्ते पर चलूँगा ना डर डर के दूसरा नन्हा राही मंजिल पाए बिना दम नहीं देंगे तो मंजिल से पहले ना लूंगा ही कहीं दम तीसरा नना राई सबका प्यार बनेगा तो दुनिया की आंखों का तारा बने बनूंगा चौथा हमारा देश शांति प्रिय है शांति की नगरी है मेरा ये वतन प्रश्न मित्रों सात छः मातृभाषा में अनुवाद कीजिए पहलू से भारत मेरा देश है तो भारत मारो देश है बीजू बच्चा दौड़ रहा है तो बाढ़ दौड़ी बाढ़ दौड़ी रहा है दौड़े रही है त्रीज रमेश मेरा मित्र है तो रमेश मारो मित्र है चौथों सैनिक देश की सेवा करते हैं तो सैनिक देश की सेवा करे छे पांच सूरज पूर्व दिशा में निकलता है तो सूरज पूर्व दिशा में निकले प्रश्न आठ से मित्रों उचित शब्द चुनकर वाक्य में पूर्ण कीजिए पहलू है मोहन दौड़ रहा है दूसरा हम बाजार जाते हैं तीसरा आपको क्या पसंद है ચોથા ઇન કિતાબોમાં આપી કિતાબ કોણસી હૈ ઓર પાંચવા વે ભડતે હે બરાબર તો આવી રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું તમારા પાઠ નંબર ત્રણનું આશા રાખીએ છીએ તમને આપણા વિડીયો ખૂબ જ ઉપયોગી નીવડશે અને ખાસ તમે ચેનલમાં નવા છો તો ચેનલને અવશ્ય સબસ્ક્રાઈબ કરી વિડીયોને લાઈક અને શેર કરવાનું ન ભૂલતા